हेलो गाइस, आप लोग कैसे हैं गाइस? आप उम्मीद होंगे आप लोग बहुत अच्छे होंगे गाइस। मेरा नाम है ऋतिक कुमार और फिर से स्वागत करता हूं मैं अपने यूट्यूब चैनल ऋतिक ब्लॉग पर। गाइस, मैंने एक फ्लिपकार्ट से एक माइक मंगाया है, कॉलर माइक जो है, और उसको मैं दिखाने वाला हूं कि उसकी साउंड क्वालिटी कैसे है, इसको मैंने कितना में बाई किया है, सारा कुछ बताऊँगा। बने रहे इस वीडियो में। इसमें सबसे पहले इसी चलिए गाइस, सुनाते हैं माइक का साउंड कैसा है, इसकी क्वालिटी कैसी है, तो देखते हैं रिकॉर्ड। सो हेलो डियर, शिवा साहब दिस साइड। जिस वर्क के लिए हम सोशल मीडिया के थ्रू कनेक्ट हुए हैं, उस वर्क को मैं पिछले 1 महीने से कर रहा हूं और इसी वर्क से मैंने अपनी